आपको स्क्रीन पर दिखा रहे हैं, जहां पर दुबई में शदीद सैलाबी सूरत हाल है। वहीं पर एक बिल्ली की जान बचाकर रेस्क्यू टीमों की जानिब से इंसानियत से मोहब्बत की आला मिसाल कायम की गई। वीडियो सोशल मीडिया पर यह तेज़ी से वायरल हो रही है, जिसमें देखा जा सकता है एक बिल्ली बदतरीन सैलाबी सूरत हाल में वहाँ पर मसीहा की मुंतज़िर है कि कोई इसकी जान को बचा सके। वहीं पर रेस्क्यू टीमें वहाँ पहुँची और एक रेस्क्यू एहलकार की जानिब से इस बिल्ली को बचाया गया और इसे महफूज मुकाम पर पहुँचाया गया। इस वीडियो पर सारिफिन की जानिब से तबसरों का सिलसिला भी जारी है।